एक वीरान पहाड़ी पर एक चिड़िया और एक बूढ़ा बढ़ई मिलते हैं। चिड़िया कहती है, मुझे अपना घर बनाना है, पर अकेली हूं। बढ़ई मुस्कुराता है, तो चलो साथ बनाते हैं। बढ़ई दिन रात लकड़ियां काटता है, उन्हें आकार देता है। चिड़िया रोज सुबह उड़कर दूर दूर से तिनके, रेशे, फूल और पानी लाती है। धीरे धीरे दोनों मिलकर पहाड़ की चोटी पर एक खूबसूरत घोंसला बना लेते हैं। एक दिन थककर दोनों आराम कर रहे होते हैं। चिड़िया आंखें बंद करके गा रही होती है। बढ़ई उस आवाज में खोया रहता है। तभी अचानक आकाश पर बादल घिराते हैं। तेज तूफान आता है। बारिश नहीं, ओले गिरते हैं। पहाड़ कांपता है। एक बड़ी बिजली गिरती है और पूरा घोंसला राख बन जाता है। बढ़ई चुपचाप बैठा रह जाता है। चिड़िया, जो हमेशा गाती थी, आज पहली बार कुछ नहीं कहती। उसकी आंखों से आंसू गिरते हैं, लेकिन वो उड़ती नहीं। बस दोनों बैठकर राख को देखते रहते हैं।